एक चिड़िया और एक तूफान। एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया एक बड़े से पेड़ की डाल पर बैठी थी। अचानक एक तूफान आया और पेड़ जोर जोर से हिलने लगा। पेड़ की डालें टूटने लगीं। चिड़िया डर गई और सोचने लगी कि अब क्या होगा। लेकिन तभी उसने देखा कि एक बड़ा सा पत्थर पेड़ के नीचे रखा हुआ है। चिड़िया ने फौरन पत्थर पर जाकर बैठ गई। तूफान इतना जोरदार था कि पेड़ पूरी तरह से उखड़ गया, लेकिन चिड़िया बिल्कुल सुरक्षित थी। सीख: कभी भी मुश्किल परिस्थितियों में घबराना नहीं चाहिए। हमें हमेशा एक ऐसा समाधान ढूंढना चाहिए जिससे हम सुरक्षित रह सकें। क्या आप एक और प्रेरक कहानी सुनना चाहेंगे?